हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा दीमान। तो कैसे हैं आप सब। और मैं आज लाई हूँ आपके लिए घरेलू नुस्खा जो कि बहुत कारगर है। आजकल के मौसम में जितना पोल्यूशन, जितना सर्दी खांसी जुकाम से सभी लोग परेशान हैं, उसके लिए देखिए मैं लाई हूँ आज आपके लिए एक घरेलू नुस्खा। तो ये देखिए, ये हैं कुछ बेनिफिशियल इंग्रेडिएंट्स जो हमारी बॉडी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये मैं बताती हूँ आपको मेजरमेंट के अकॉर्डिंग। तो ये है मिर्च, काली मिर्च। काली मिर्च घर में हमेशा मिलती है, ये केवल 10 ग्राम है। नेक्स्ट सफ़ेद मिर्च, ये भी 10 ग्राम है। ये इतनी ही बहुत रहेगी और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, काली मिर्च से भी ज़्यादा। मिश्री दूसरी भी हम ले सकते हैं, दूसरी वाली जो बाज़ार में आती है, और ये वाली भी यूज़ कर सकते हैं। ये है हमारी 125 ग्राम। बादाम 100 ग्राम। इसके बाद आते हैं मुनक्खा। मुनक्खा जो डाइजेशन के लिए बहुत बढ़िया होती है। मुनक्खा है हमारी 150 ग्राम। नेक्स्ट है छोटी पीपली। ये मेटाबॉलिज्म के लिए बेस्ट होती है और खांसी नज़ले ज़ुकाम में बहुत बढ़िया होती है। और ये है हमारी 25 ग्राम। अब हमें इन सबको एक जगह पीसना है, लेकिन मैं जैसे जैसे बताती हूँ ऐसे ही आपको पीसना है। ये मैंने डाली पहले मिश्री और मुनक्खा एक साथ, इसी में डाल देते हैं हम बादाम और इसको एक दरदरा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेते हैं। ये देखिए तैयार हो गया है। इसको बहुत बारीक नहीं पीसेंगे, थोड़ा दरदरा रखेंगे इसको। ये हमारा तैयार हो गया है। हमने इसको निकाला एक प्लेट में। ये देखिए इस तरह इसको थोड़ा मोटा मोटा ही पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। इसके बाद काली मिर्च मिक्सी के जार में डालते हैं। उसके बाद सफ़ेद मिर्च और छोटी पीपली, इनको अलग पीसना है क्योंकि ये छोटी होती हैं तो ये थोड़ा सही तरीके से नहीं पीस पाती, इनको इसीलिए अलग पीसेंगे। ये बना दिया है, दरदरा ही पीसेंगे। ये देखिए, ये मैंने सभी को एक जगह इकट्ठा कर लिया है और अब इसको कर देते हैं अच्छे से मिक्स। इस क्वांटिटी हमारी कुछ इस तरह हो जाएगी और करीब ये हमारा 1 वीक के लिए बहुत होगा, इतना सा ही मिश्रण। इसको हमें केवल 1 डे में 2 टाइम ही लेना है। हो सके तो इसको चाय के साथ लीजिए, नहीं तो पानी के साथ भी ले सकते हैं, गर्म पानी के साथ। इसको हम दूध के साथ नहीं लेंगे। खांसी जुकाम हल्का नज़ले में बहुत बढ़िया काम करेगा। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको एक एयर टाइट कंटेनर में रखेंगे। देखिए मैं कर देती हूँ अपने इस कंटेनर में, इनको इकट्ठा करके सारा और भर के रख लेते हैं और हम इसको करीब 2 महीने तक सेफ रख सकते हैं। इसका कुछ नहीं बिगड़ता है। आप लोग भी इसका यूज़ कीजिए और मुझे बताइए। ये बहुत अच्छा है, बहुत फ़ायदेमंद है हमारी बॉडी के लिए। जैसे कि आजकल सभी लोग परेशान हैं, किसी को गले में दिक्कत है, किसी को जुकाम, किसी को खांसी, हल्का बुखार, उसमें भी हमारा बहुत बढ़िया काम करता है। तो इसे यूज़ करिए और बताइए कि ये नुस्खा आप सबको कैसा लगा, और प्लीज़ शेयर कीजिए एक दूसरे को भी, और दवाइयाँ खाने से बचिए। ओके गाइस, सी यू, बाय।